अरे ससुर के नाती एक जगह रुको ना, तुम्हारा बाल आराम से काट दे रहे हैं। हाँ हाँ अच्छे से कटवा लो। और तुम्हारा बाल कटेंगे, कल तुमको काटेंगे। क्या हो रहा है जगवाई, जब मुझे बाल कट रहे हो तुम आके? कोई भी काम करो पट पट आग लगती बोले काटेंगे, क्या करोगी? अरे हमारा यारास मिलने बहुत दिन हो गया। अरे एक मैसेज भेजते हैं, उसका खड़ूस बीवी जाने नहीं देती है घर से बाहर। सुई अबे अभी कहाँ जाग टकरा गया बे? अरे कलुआ की बीवी तो 10वां फेल है, वो तो पढ़ लेगी मैसेज हुआ। ठीक है जरा हम देखें। अरे कलुआ तुम्हारा दोस्त कहाँ बुला रहा है? अरे जानो तो ना दीदी, हम बीबी कोई अर्जेंट काम होगा। बहुत घूमते हो तुम, हम भी देखते हैं आज कैसे बाहर जाते हो। आओ घर में कपड़ा पड़ा है, आओ खींचो। अरे यार उधर हमारा यार बुला रहा है, इधर ये कपड़ा खिंचवा रही है हमसे, हम भी देखते हैं कैसे रोकती है। हम भी दिमाग लगाते हैं। अच्छा भैया निकाल लेंगे आराम से। हाँ हमारे जैसा जीनियस कोई नहीं। अरे चलो ससुर के नाती, तुम अचानक से रुक कहाँ गए बे? जहाँ रहे बस तुम ही बार चलाक हो, हम भी चलाक है। जैसे चबिया फेंके है ना, अब सिपाही की तो तुमको उठा कर इसे फेंक देंगे। जाओ कपड़ा खींचो, कपड़ा पड़ा है। तुमको तो हम देख लेंगे।